लब, दब। यह सिर्फ एक आवाज नहीं, यह जिंदगी है। पहली आवाज लब S1। दिल के माइट्रल और ट्राइकस्पिड वाल्व्स बंद होते हैं जब दिल रक्त पंप करने के लिए सिकुड़ता है। यह आवाज भारी और थोड़ी लंबी होती है। यह बताती है कि वेंट्रिकल्स सिकुड़ना शुरू कर रहे हैं। दूसरी आवाज डब S2। दिल के एओर्टिक और पल्मोनरी वाल्व्स बंद होते हैं जब दिल आराम करके फिर से रक्त भरने के लिए तैयार होता है। यह आवाज छोटी, तेज और स्पष्ट होती है। यह बताती है कि वेंट्रिकल्स आराम कर रहे हैं। हर मिनट 60 से 100 बार, हर दिन 1 लाख से ज्यादा धड़कने, और आपको एहसास भी नहीं होता। आपका दिल चुपचाप काम करता रहता है जब तक कि वह रुक न जाए। अपने दिल की कदर करें।